तो हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप कि आप सब लोग ठीक होंगे। और जिसने अभी तक क्रेजी सिस्टर व्लॉग को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो जल्दी जल्दी कर लें। सो आज का व्लॉग मैंने स्टार्ट कर दिया है और हमेशा की तरह हमारी वही गंदी बूथी दुआ की हाजिर है और इतनी सीरियसनेस के साथ व्लॉग। ना मेरा मूड नहीं है तो आप ना लाओ मुझे भी, वरना कुछ बहुत बड़ा हो जाएगा। ये देखें अभी से ही ड्रामे शुरू। सो गाइज, अनारकली आपको व्लॉग कैसा लगा मुझे कमेंट में बताना। लेकिन ये हो क्या रहा है, आज क्यों नाराज हैं आप मैम? आज हमारे से क्या खता? मैं सोशल मीडिया में नहीं आ रही। ये तो भाई ब्रेकिंग न्यूज चल जाएगी कि दुआ ने सोशल मीडिया को छोड़ा नहीं है। फिर कभी कभार मूड नहीं होता है फेस करने का। क्या फेस कर रही हो आप? दिल नहीं कर रहा होता है आने का, तो आपका यही है कि लेना है मैंने। हाँ तो मैंने आपके साथ ही मैं बनाती हूँ क्रेजीएस्ट सिस्टर। क्या कह रही हो तुम? क्रेजीएस्ट सिस्टर ये क्या? कफ सिरप है। ओ ये क्या है? पूरा थोड़ी पीना है। ऐसे वो पूरा ये क्या है? इसमें ना इतनी नींद होती है और इतना वो होती है। गाइस ये कितनी पागल है, पूरा तो पीते भी नहीं है, एक स्पून पीते हैं और जब हो ना इसके कफ हो रही है लेकिन ये फिर भी पी रही है। इसकी यही वो है। अब इसने पता नहीं क्या वो कह रहा है। दुआ ये ना पूरा नहीं पीते। हो अल्लाह, तुम्हें क्या है? हाय हाय, मैंने कहा भी है कि नहीं पीना इसको। ईमान ब्लैक ब्लैक हो रहा है। ब्लैक ही स्कार्फ होगा। नहीं, वो लाइट डार्कनेस हो रही है, नजर नहीं आ रहा कुछ। वो क्या हो गया? क्या सस्ती एक्टिंग कर रही है, मुझे तो वही एक्टिंग ही लग रही है। हंसते हंसते फोन भी होश होता है। हाय हाय क्या हो गया? मम्मा को बुलाऊं? हैं? क्या हो गया? शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया मुन्ना। रो क्यों रही हो? ओए ये क्या हो गया गाइस? ये तो अभी तक सही थी। अभी हम मैंने इसलिए कहा था कि ना पियो। क्या हो गया? ओए होए, बेहोश भी खुद ही हो रही हो, उठ भी खुद ही रही है, हंस रही है। भाई ये था प्रैंक कर रही हो ना? मेरी ना सच में हो गई है, मैंने पी है। मुझे तो नहीं लगा कि पी है। वो हंसी तो मुझे इसलिए आ रही है ना कि कैमरा तो बंद कर दो, मेरे में हिम्मत नहीं हो रही है बोलने की। चल झूठा। भाई मुझे प्रैंक लग रहा है और मैंने पकड़ लिया आज। मैं नहीं। क्या सांस क्यों चढ़ रहे हैं? कफ था ना, तो कफ था तो सांस क्यों चढ़ मैं रही? डॉक्टर को जा रही हूँ। तो अभी तो बाबा ही नहीं आए। अकेली चली जाऊंगी। दुआ फजूल बातें यार। इसमें अल्कोहल भी होती है ना कफ में ना। तो अल्कोहल ऐसे पूरी पी? ये बिल्कुल सही। हंस क्यों रही हो हल्का हल्का? मुझे ना वो डंडा ला के दो, मेरे से चला नहीं जा रहा। लो जी, दो बस मुझे लग रही है दोगी। क्या हो गया? मेरे देखो इस पे भी सिरप गिर गया। हाय दो, तुम तो बीमार लग रही हो। मैं हुई हूँ। क्या हो गया? पता नहीं, मान मम्मा को बुलाओ, मेरे सीरियस कंडीशन है। ये मैं रख के जा रही हूँ गाइस। मैं आ रही हूँ। कैसी लगी मेरी एक्टिंग? इतने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास। ओए मम्मा तो है ही नहीं। कहाँ है मम्मा? तो सामने वाली आंटी। ये क्या हो गया है?
दुआ पानी लेके आऊं हैं? इधर मरने वाले हो रहे हैं, जूस वगैरह कोई लेके आओ। हाँ बातें भी फुल हो रही हैं भाई। ये प्रैंक है, ये प्रैंक है, ये पक्का गाइस प्रैंक है। मैं नहीं मानती इसे। ये स्मूथनेस के साथ कौन बेहोश होता है? बेहोश पता खुद ही हो जाता है, क्योंकि मेरा बहुत बड़ा एक्सपीरियंस है बेहोशी में। ये देख के फुल आराम आराम से हुई है कि मुझे कुछ लग ना जाए। दुआ आपका प्रैंक फेल हो गया। और किसने किया है? ईमान फातिमा ने दुआ का प्रैंक कर दिया है फेल। ईमान से कोई बच नहीं सकता। ओए होए होए होए, अभी देखना। ईमान मेरी वाकई हो रही है तबीयत खराब, सच में। नहीं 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 नहीं, अब ये प्रैंक ही है। देख लो बोतल खाली है सिर्फ। तो बोतल मुझे लग रहा है पहले ही खाली थी। हमारे को ना, हाँ? ये देख हमारे को ना पानी पिला दो। खुद आप ना खुद पी लो। हमारे का ना ज़बान ये ना क्या कोई टेढ़े आ गए। खीर भी बन की है। बगैर नहीं हूँ मैं, मेरे ना अल्कोहल पी लिया। खड़ी हो जाओ। का प्रैंक फेल हो गया आपका मैम। वही मान देखा मुझे पता है प्रैंक कर रही है, क्योंकि जब मैं कैमरा ऑन करती हूँ ना इसकी फजूल चीजें शुरू वही एक हो गलत बात होती पकड़ लिया। कैसा है। लगा? मैंने अच्छी एक्टिंग की है। ओए होए बिल्कुल बेकार एक्टिंग की आप। गलत बात होती है, इतनी अच्छी मैं एक्टिंग कर रही थी, तुमने देख लो मैंने मुझे पता चल गया ना। प्रैंक तो हो गया है। मैं जा रही हूँ। ओए होए सो गाइस, मैं भी इसी के साथ अपने ब्लॉग का एंड करती हूँ। पसंद आया तो लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दें। इंशाल्लाह मैं आपसे मिलूंगी नेक्स्ट ब्लॉग में। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।